कहते हैं आज के जिस दौर में हम जी रहे हैं, आने वाला कल हमारे सामने किस हाल में होगा ये चीज़ कोई नहीं जानता। ऐसा ही दिल दहला देने वाला एक मामला आंध्र प्रदेश से निकल कर आया है, जिसमें स्कूटी पर चल रहे दो व्यक्तियों के साथ इतना बड़ा विस्फोट होता है जिसमें उनके चिथड़े उड़ जाते हैं। बॉडी के 100-100 ग्राम के टुकड़े उनको बटोरने पड़ते हैं। तो क्या है पूरी घटना, कहाँ की है कहानी, शुरू से आखिर तक समझते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सब ठीक ही होंगे। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये सच्ची घटना है आंध्र प्रदेश के इलेहरू ज़िले के अंदर एक छोटा सा गांव लगता है। वहां के रहने वाले सुधांशु गुप्ता और सूरज मौर्य, दीपावली का दिन होता है जिस दिन अपने घर से निकलते हैं बाज़ार से सामान खरीदने के लिए। सामान खरीद कर वापस आते समय आप देख पा रहे हैं एक पतली सी गली जिसकी हाइट करीब 4 फीट चौड़ी है और जिसके आगे जाकर के थोड़ी सी हाइट इसमें और बड़ी हुई है। जाते जाते आगे चौराहे पर आप देख पा रहे होंगे, चौराहे पर 4 से 5 लोग कुछ बैठे बैठे बतिया रहे थे, बातें कर रहे थे। उसी दौरान एक स्पीड ब्रेकर आता है जो सीमेंटेड जो होता है उसमें जाकर के स्कूटी का पहिया जाता है और इसके बाद वहाँ पर एक बहुत ही भयानक वाला धमाका होता है। उस धमाके की गूंज पूरे मोहल्ले में सुन्न कर देती है। लोग जब बाहर निकल कर देखते हैं तो कई लोग ज़िंदगी और मौत की भीख मांग रहे थे और कई लोग उसमें तड़प रहे थे, जिसमें एक शख्स की मौत भी हो चुकी है। तत्कालीन एम्बुलेंस को सूचना दी जाती है और एम्बुलेंस मौके पर पहुंचकर घायलों को हॉस्पिटल ले जाती है और जो मृतक था उसका पोस्टमार्टम होता है। मामले की जांच पुलिस बड़ी गंभीरता से करती है, जिसमें अभी तक जो सूत्र मिले हैं उनके मुताबिक ऐसा माना जाता है कि इस स्कूटी पर जो 2 सवार व्यक्ति थे वो इसमें कुछ आतिशबाजी का सामान लेकर के जा रहे थे। हालांकि अभी इसमें कोई ठोस चीज़ नहीं मिली है। अभी फॉरेंसिक टीम इसकी जांच जारी है। पुलिस ने आसपास के सभी सीसीटीवी कैमरे जब खंगालने की कोशिश की तो उसमें पाया अच्छे खासे ये लोग बैठे हुए स्कूटी पर सफ़र कर रहे थे। ये सब हादसा अचानक हुआ। इसके बाद पूरा इलेहरू ज़िले के अंदर ये तहलका मच गया। तो दोस्तों, इस घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य सिर्फ यही है कि जो भी आप काम करते हैं, जो भी चीज़ ले जाते हैं, थोड़ी सी खुशी के लिए हो सकता है किसी दूसरे को भी इसका दर्दनाक अंजाम भरना पड़े। इनकी ज़रा सी लापरवाही के अंदर इनके साथ तो जो हुआ वो हुआ ही। और दीपावली की खुशियाँ जो लोग अच्छे खासे अपने परिवार के साथ मनाने वाले थे और वहाँ पर खड़े खड़े बतिया रहे थे, उनके साथ भी इतना दर्दनाक और भयानक अंजाम हो गया। दोस्तों, इस घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना या किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है कि आप आतिशबाजी तो खेलें, बच्चों को भी खिलवाएं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा सावधानी पूर्वक खेलें। हो सकता है आपके लिए ये कितना खतरनाक अंजाम भी बन सकता है। तो इस घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना या किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। आप लोग सुरक्षित रहिए, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट क्राइम के साथ। जय हिंद, जय भारत।